आप शॉटगन शेल में लगभग कुछ भी डाल सकते हैं और यह फिर भी काम करेगा। तो अगर आपके पास एक इमारत के आकार की शॉटगन हो और इतना बड़ा शेल हो जिसमें आप खुद फिट हो सकें, तो क्या आप खुद को उसमें लॉड कर सकते हैं? तकनीकी रूप से हाँ, लेकिन जैसे ही गन पाउडर सुलगेगा, आपको 1000 मील प्रति घंटे की रफ्तार से बाहर फेंक दिया जाएगा। यह तेजी आपके शरीर को तुरंत कुचल देगी और अगर इससे आप नहीं मरे तो जलते हुए गर्म गैसें आपको जिंदा पका देंगी। अब मान लीजिए कि आपने किसी तरह यह सब सह भी लिया, तो बैरल से बाहर निकलते ही हवा में ही आपका शरीर फट जाएगा।